नमस्कार दोस्तों, अगर आपका टेबल फैन घूमते समय काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करता है या फिर घूमने के कुछ देर बाद में वो जाम हो जाता है या फिर बिल्कुल भी नहीं घूमता है, पूरा ही जाम होके रहता है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए। इसको कैसे ठीक करना है ये मैंने इस वीडियो में आपको बताऊंगा। देखिए, ये मेरे पास में उषा कंपनी का टेबल फैन है, तो इसको सबसे पहले मैंने स्विच बोर्ड में लगा के आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये हमारा अभी जाम हो चुका है और कुछ समय बाद में ये हमारा घूमेगा और अभी ये हमारा घूमने लगा है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, आप लोग सुन सकते हैं। देखिए, इसका पंखुड़ी घूम रहा है लेकिन काफ़ी ज़्यादा आवाज़ निकल रहा है। और अभी मैंने इसको क्या करता हूँ, हमारा जो बिजली का बोर्ड होता है उसमें लगाता हूँ घर का। तो देखिए, घर का जो बिजली का बोर्ड होता है उसमें लगाने में ये जाम हो जाता है, बिल्कुल भी नहीं घूमता है, लेकिन सीरीज में लगाने में ये थोड़ा थोड़ा घूमता है और काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करता है। तो चलिए, इसको कैसे ठीक करना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ये जो पंखा का आगे का जाली होता है इसको हमें खोलना पड़ता है। तो यहाँ पर एक टाई होता है और ये टाई में नट बोल्ट होता है, तो यहाँ पर हमें इसको खोलना है स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से। जो हमारा पंखुड़ी है इसको हमें खोलना है, तो यहाँ पर एक नट दिया हुआ है, तो इसको हमें ढीला करना है और उसके बाद में ये पंखुड़ी हमारा खुल जाएगा। यहाँ पर देखिए, ये जो हमारा मूविंग का एक इस प्रकार का चीज़ होता है इसको हमें खोलना है। तो इसके बीच में एक स्क्रू होता है इसके अंदर, तो वो स्क्रू को सबसे पहले हमें निकाल लेना है। और स्क्रू को निकालने के बाद में ये हमारा कुछ इस प्रकार से निकल जाता है। आगे में एक इस प्रकार का नट है, इसको हमें खोल लेना है। देखिए, कुछ इस प्रकार से ये जो हमारा पीछे का कवर का लॉक है ये हमारा खुल जाता है। यहाँ पर देखिए 4 स्क्रू है और ये चारों स्क्रू को निकालने के बाद में ये हमारा खुल जाएगा। ये जो मूविंग का सिस्टम होता है जो कि हमारा पंखा को चारों तरफ घुमाता है, इसको हमें खोलना है। और इसका नीचे की साइड में एक स्क्रू होता है ये मूविंग को निकालने के लिए, इसको भी खोल लेना है। दोस्तों, अगर आपका फैन बिल्कुल भी नहीं घूमता है तो आपको सबसे पहले अपना जो मोटर का वाइंडिंग होता है उसको चेक करना पड़ेगा। अगर आपका मोटर का वाइंडिंग खराब हुआ होगा या फिर जला हुआ होगा तो आपका फ़ैन बिल्कुल भी नहीं घूमेगा। और ये जो कैपेसिटर लगा हुआ रहता है फ़ैन के साथ में, इसको भी चेक करना पड़ेगा। अगर ये कैपेसिटर बिल्कुल ख़राब हो जाता है तो भी हमारा फ़ैन नहीं घूमेगा। और ये जो नीचे में स्विच रहते हैं इनको भी चेक करना पड़ेगा। अगर ये स्विच ख़राब हो जाते हैं तो भी हमारा फ़ैन नहीं घूमेगा। और ये जो हमारा बिजली का तार होता है इसको भी चेक करना पड़ेगा। अगर कहीं से कनेक्शन टूटा हुआ होगा तो भी हमारा फ़ैन नहीं घूमेगा। तो ये कुछ चीज़ें आपको सबसे पहले चेक कर लेना है। अगर ये सारी चीज़ आपका सही है और ये जो शाफ्ट है इसको आपको हाथ से घुमाना पड़ेगा। अगर ये हाथ से अच्छे से नहीं घूमता है तो ये जाम हो चुका है। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा मिट्टी का तेल या फिर नारियल का तेल डाल के इसको फ्री करना पड़ेगा। अगर उसके बाद में भी ये फ्री नहीं होता है तो ये मोटर को खोल के इसका बूस्ट वगैरह चेंज करना पड़ेगा। तो अभी ये हमारा फ्रीली घूम रहा है और ये इसका वाइंडिंग, कैपेसिटर, स्विच और ये तार वगैरह सब कुछ सही है। लेकिन यहाँ पर इसमें प्रॉब्लम जो आ रहा है, ये घूमते समय काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है और कभी कभी जाम भी हो जाता है। तो इसका मतलब इसका जो अंदर में बूस्ट लगा हुआ होगा तो वो ख़राब हो चुका होगा या फिर कुछ प्रॉब्लम है। तो ये मोटर को खोलने के बाद ही हमें पता चलेगा। दोस्तों, ये जो चीज़ आपको दिखाई दे रहा है, ये तो लंबा वाला जो रॉड दिखाई दे रहा है ये इसका शाफ्ट है और ये जो चीज़ है ये इसका रोटर है। देखिए, ये हमारा जो रोटर है ये हमारा घूम रहा है, यहाँ पर ये हमारा नहीं घूमना चाहिए। तो इसका मतलब ये जो शाफ्ट है ये हमारा लूज हो चुका है, ये शाफ्ट को हमें चेंज करना पड़ेगा। इसी वजह से दोस्तों हमारा आवाज़ आ रहा था। अगर आपका ये शाफ्ट और रोटर नहीं घूम रहा है, ऐसे नहीं घूमता है, बिल्कुल टाइट होकर रहता है, तो आपका जो बूस्ट होगा उसमें प्रॉब्लम होगा। ये देखिए, ये आगे का जो कवर होता है इसमें एक बूस्ट लगा हुआ रहता है और ये जो पीछे का कवर होता है इसमें भी एक बूस्ट लगा हुआ रहता है। तो ये दोनों बूस्ट को आपको चेंज करना पड़ेगा। और अगर आपका शाफ्ट की जिस जगह में ये बूस्ट रहता है, देखिए इस जगह में ये आगे का बूस्ट रहता है और इस जगह में ये पीछे का बूस्ट रहता है, इसको आपको हाथ से देखना है ये यहाँ से कटा हुआ है या फिर नहीं है। अगर कटा हुआ नज़र आ रहा है तो आपको ये शाफ्ट को चेंज करना पड़ेगा। बूस्ट चेंज करने से भी आपका फ़ैन जाम होगा, क्योंकि ये जो शाफ्ट होता है ये कट चुका है।
तो उस समय में आपको अपना जो दोनों बूस है उनको चेंज करना पड़ेगा और ये शाफ्ट को भी चेंज करना पड़ेगा। ये तीनों चीज़ चेंज करना पड़ेगा। अगर आपका ये जगह कटा हुआ नहीं है, आपका शाफ्ट सही है, तो आपको सिर्फ ये दोनों बूस चेंज कर लेना है और आपका जो फैन का जाम प्रॉब्लम है वो सही हो जाएगा। तो अभी मैंने एक नया शाफ्ट को इस रोटर के अंदर में डाल दिया हूँ। ये जो हमारा पुराना शाफ्ट था ये हमारा बहुत ही आसानी से निकल गया, क्योंकि ये हमारा बिल्कुल ढीला हो गया था। और ये जो हमारा नया शाफ्ट है इसको मैंने इसके अंदर में डाल दिया हूँ और इसको यहाँ पर अच्छे से सेट करने के लिए इस प्रकार का जो लकड़ी होता है, लकड़ी का एक पीस ले लेना है और इसको इस प्रकार से रख के आपको एक हथौड़ा लेना है और इस प्रकार का एक पाइप लेना है लोहे का। तो इसको इसके अंदर में डालना है और इस तरीके से हथौड़े से हीट करना है। हीट करके इसको फिट करना पड़ेगा। तो इस तरीके से ये हमारा फिट हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं ये हमारा बिल्कुल अच्छे से फिट हो चुका है। दोस्तों ये जो मोटर का आगे वाला कवर है और ये जो पीछे वाला कवर है, इनमें हमारा जो दो बूस लगे हुए हैं, ये दोनों बूस हमारा घिस चुके हैं। अगर हम ये दोनों पुराने बूस के साथ ही ये मोटर को फिटिंग करेंगे तो ये मोटर हमारा फिर से जाम होने लगेगा। तो हमें ये दोनों पुराना बूस को चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पर सेम साइज का ही नया बूस लगाना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए हमारा क्लैंप का सिस्टम है, तो इनको हमें, ये खांचे बने हुए हैं, इनको हमें इस तरीके से निकाल लेना है। ये हमारा बूस निकल जाएगा। ये देखिए दोस्तों ये हमारा निकल चुका है, ऊपर का जो हिस्सा होता है। और यहाँ पर देखिए ये हमारा एक कपड़ा है, आप लोग देख सकते हैं। और ये दोस्तों हमारा बूस है, देख सकते हैं। ये सेम साइज का ही हमें दो बूस लेके ये आगे वाला और पीछे वाला कवर में हमें लगाना पड़ेगा। ये मैंने नया बूस ले रहा हूँ, ये बिल्कुल पुराना बूस का साइज का ही है और इसका नंबर है 209। आपका जो पुराना बूस निकलता है उसको लेकर जाइए जहाँ पर फैन रिपेयरिंग की पार्ट्स मिलता है और उनको दिखाइए, वो आपको सेम साइज का बूस दे देंगे। तो ये जो हमारा बूस है इसको हमें क्या करना है, यहाँ पर कुछ इस तरीके से रखना है। आप लोग देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से यहाँ पर रखना है। और इसके बाद में ये जो हमारा कपड़ा होता है इसको किसी ने जुगाड़ करके बनाया है। यहाँ पर कपड़ा नहीं दिया जाता है, यहाँ पर कॉटन का वाशर दिया जाता है। तो हम यहाँ पर कॉटन का वाशर को लगाएंगे। ये हमारा कॉटन का वाशर है, तो इसको हम कुछ इस तरीके से यहाँ पर रख लेते हैं। और इसके बाद में ये वाला वाशर को हम यहाँ पर रख लेते हैं। और लास्ट में दोस्तों ये जो ऊपर वाला वाशर है इसको हम यहाँ पर रख के इसका जो क्लैंप का सिस्टम बना हुआ है इसको हम टाइट कर लेते हैं। अभी मैंने यहाँ पर क्लैंप को अच्छे से टाइट कर लिया हूँ और ये बूस हमारा अच्छे से फिटिंग हो चुका है। और ये जो पीछे वाला कवर में हमारा जो बूस लगा हुआ था उसको भी मैंने निकाल के नया बूस लगा लिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों जैसे हमने ये मोटर को खोले थे वैसे ही इसको फिटिंग करेंगे। हमारा पुराना शाफ्ट में ये वाशर लगा हुआ था, तो इनको मैंने ये नया शाफ्ट में लगा लिया हूँ। अगर वाशर नहीं लगाएंगे तो ये रोटर हमारा आगे पीछे होगा और जाम भी हो सकता है, तो इसीलिए वाशर को सही से लगाना पड़ता है। तो चलिए अब मैंने इसको यहाँ पर लगा लेता हूँ कुछ इस प्रकार से। और इसके बाद में ये जो हमारा पीछे का ढक्कन है और हमारा जो मोटर है इसको मैंने कुछ इस तरीके से यहाँ पर फिटिंग कर लेता हूँ। देखिए ये हमारा सेट हो चुका है। अभी हमें क्या करना है, ये शाफ्ट को हाथ से घुमाना है। तो ये देखिए ये अभी हमारा फ्रीली घूम रहा है। जब हम यहाँ पर 4 नट बोल्ट को अच्छे से कस लेंगे तो ये हमारा और भी फ्रीली घूमेगा। अभी हमारा मोटर बिल्कुल अच्छे से फिट हो चुका है। ये चारों नट बोल्ट को मैंने अच्छे से टाइटली कस लिया हूँ और ये शाफ्ट को भी हाथ से घुमा के दिखा देता हूँ। ये देखिए कितना फ्रीली ये शाफ्ट हमारा घूम रहा है। तो चलिए अब हम यहाँ पर कैपेसिटर का कनेक्शन कर लेते हैं। तो ये जो 2 तार निकला हुआ है, ये 2 तार के साथ में हमारा कैपेसिटर का कनेक्शन होगा। कैपेसिटर का 2 तार को हम लगा लेते हैं। देखिए दोनों तार को मैंने लगा लिया हूँ और इसके बाद में ये जो हमारा स्लीप है इसको मैंने इसके ऊपर में चढ़ा देता हूँ। तो सबसे पहले सीरीज बोर्ड में चेक करके देख लेते हैं। ये देखिए ये फैन का मोटर हमारा बहुत ही बढ़िया से घूम रहा है और ये सीरीज बल्ब हमारा थोड़ा सा ग्लो कर रहा है। देखिए जब हम फैन को सीरीज बोर्ड से चेक करते हैं तो हमारा फैन का जो स्पीड होगा वो थोड़ा सा कम रहेगा और हमारा जो सीरीज बल्ब होगा वो थोड़ा सा जलेगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और जब हम इसको डायरेक्ट में लगाते हैं, हमारा जो घर का बिजली बोर्ड होता है, तो ये फैन हमारा स्पीड चलता है, लेकिन सीरीज बोर्ड में थोड़ा सा स्लो चलता है। तो ये देख सकते हैं ये फैन हमारा बहुत ही बढ़िया से चल रहा है और यहाँ पर हमारा ज़्यादा साउंड भी नहीं आ रहा है। मैं आपको साउंड भी सुना देता हूँ। तो दोस्तों अभी ये फैन हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। अभी मैंने इस फैन को अच्छे से फिटिंग कर लिया हूँ और इसको मैंने डायरेक्ट बिजली की बोर्ड में लगा के चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए काफ़ी अच्छा हवा ये हमारा दे रहा है और यहाँ पर बिल्कुल भी साउंड नहीं कर रहा है, बहुत ही कम साउंड इससे निकल रहा है। मैं आपको इसका साउंड सुना देता हूँ।
ये आप लोग सुन सकते हैं, बस इतना ही साउंड इसमें आ रहा है जितना साउंड हमारा फ़ैन में आना चाहिए।